बोधन शहर में 5:45 अचानक मौसम तब्दील हो गया और देखते ही देखते बोधन हल्के के कई मुकामात पर गरज और चमक के साथ तूफानी और मूसलाधार बारिश हुई। सुबह से ही सूरज नमूदार नहीं हुआ था। कुछ दिनों से आसमान अबर आलू था। ताहम आज कई मुकामात पर गरज चमक के साथ बारिश हुई। ज्यादातर लोग बारिश के नतीजे में खुशगवार मौसम से लुत्फ अंदोज हुए। बचाने में भी हवा है, पूरी हवा खतरनाक।